तो सीधा हम पहुंच गए चोर बाजार। टैक्सी से उतरते साथ ही हमने ना ऐसे गली वली घूमने लगे। इतनी पतली पतली गलियां, सब लोगों की नजरें हमारे ऊपर। सुनो, बार्टर में खरीद लेंगे तो पूरे पैसे भी बचेगा और सामान भी आएगा। ठीक है, डन हो एक गया। सफेद बोर्ड पे एक काले कलर से दुकान का नाम लिखा हुआ है। मुझे बोर्ड तो उधर दिखा, व्हाइट बोर्ड। ऐसे व्हाइट बोर्ड होना बहुत है। ये देख, जो इन लोगों ने टास्क के लिए लिखा होगा। पहले वाले बोर्ड्स मत देखो। कुछ तो जुगाड़ निकालना पड़ेगा टास्क के। तो सर, आपके पास 2 मिनट टाइम है? नो वरीज, थैंक यू। एक्सक्यूज मी, आपके पास 2 मिनट है? हमें टास्क मिला है कि हमें ना हमारे सामान बेच के कुछ तो बार्टर डील करना है, और हमें ना हमारा जो टास्क है टाइपराइटर खरीदना है जो है 5000 का। ओके, नो वरीज, थैंक यू।